नहीं बेटा। तो क्या आप मेरे कछुआ भाई हो? नहीं, मैं मधुमक्खी भाई हूँ। शायद आप मेरे कछुआ भाई हो। हाँ, मैं ही तेरा कछुआ भाई हूँ। क्या आप मेरे मधुमक्खी भाई हो? बेटा मैं तो मछली दादी हूँ। तो क्या आप मेरे मधुमक्खी भाई हो? हाँ, मैं ही तेरा मधुमक्खी भाई हूँ। क्या आप मेरी तितली माँ हो? बेटा मैं तो मछली दादी हूँ। तो क्या आप मेरी तितली माँ हो? नहीं, मैं तो रोबोट भाई हूँ। शायद आप मेरी तितली माँ हो। हाँ, मैं ही तेरी तितली माँ हूँ। अरे वाह, मुझे भी मेरी मछली दादी मिल गई और मुझे भी मेरा रोबोट